हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल इजी आर्ट विद जतिन। सो आज हम बर्ड ड्रॉ करने वाले हैं बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए सबसे पहले हम एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। आप अगर कंपास से ड्रॉ करना चाहते हैं तो कंपास से ड्रॉ कर सकते हैं। मैंने ये टेप लिया है तो मैं इसकी आउटलाइन लेके सर्कल ड्रॉ कर रहा हूँ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं मुझे कैसी लगी। और गाइस अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।